अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राजा सोहेल चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम आपको एक बहुत ही मज़ेदार डिश सिखाने जा रहे हैं जिसका नाम है चिकन स्पैगेटी। दोस्तों, टाइम ज़ाया भी किए बगैर आपसे गुजारिश करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मज़े मज़े की रेसिपीज़ हासिल करने के लिए सबसे पहले आपको मेरी वीडियो हासिल हो जाएंगी। तो चलो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आपने चिकन को नरम होने के लिए रखना है, अगर आपका चिकन फ्रीज़ है तो। अगर नहीं है तो आप इसको कटिंग करें। तो नाज़रीन, ये देख सकते हैं चिकन हमारा नरम हो चुका है और इसकी मैंने कटिंग कर ली है। और कटिंग की ये देखिए क्यूब शक्ल में है और ये बिल्कुल क्यूब्स है। उसके बाद हमने एक बर्तन में पानी ले लेना है, तकरीबन आधी देसी पानी होना ज़रूरी है। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। फिर हमें इसको आग लगा देनी है हमने। अभी हमें इसको छोड़ देना है जब तक पानी बॉयल होता, जब तक हमने इसको ये बंद कर देना है। देर में हमने इसके हिसाब से ये गाजरें काट के रखी हुई हैं। एक गाजर है और एक शिमला है और ये जो प्याज है इसको हम तकरीबन आधा कर लेते हैं। इसका प्याज काफ़ी होगा। देखिए हमने आधे से भी आधा प्याज रखा है, पूरा नहीं काटा। उसके बाद हमने एक छोटा टमाटर काट लिया, मतलब इस साइज़ का टमाटर होना चाहिए, इससे बड़ा नहीं। ये देख सकते हैं, ये है हमारे पास स्पैगेटी और ये पूरा पैकेट नहीं है, ये आधा पैकेट है। ये आधा पैकेट है और तकरीबन पाव आपका गोश्त है, एक टमाटर है, तीसरा हिस्सा प्याज का है, एक शिमला और एक गाजर है। उसके बाद हमें एक चम्मच पेस्ट लहसुन की डाल देनी है और एक चम्मच ये अदरक की डाल देनी है, ठीक है। ये हमने स्पैगेटी को तोड़ के रख दिए 3 हिस्से, तकरीबन उसका 3 हिस्से किए। अगर आप चाहें तो इसको 2 हिस्सों में कर सकते हैं या इसको पूरा लंबा रख सकते हैं, ये अपनी आपकी मर्ज़ी है। ये देख सकते हैं हमारा पानी बॉयल हो चुका है और हमें इसमें अपनी स्पैगेटी डालना है। और इसके बाद आपने इसके साथ लकड़ी की चम्मच इस्तेमाल करनी है और इसको थोड़ा सा मिक्स करके इसको छोड़ देना है आपने। ये देखिए अभी तक बॉयल हो रहा है, 5 मिनट हो चुके हैं। 5 मिनट मज़ीद इसको बॉयल करना है। उसके बॉयल होने तक हमने इस तरह के बर्तन रख लेने। एक प्लास्टिक का डोंगा होना चाहिए, ये जाली, ताकि जब स्पैगेटी हमारी गल जाए हम उसको इस तरह इसमें निचोड़ सकें। हमें 10 मिनट पूरे हो गए, ये तकरीबन हमारी स्पैगेटी तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए नाज़रीन, हमने इसको इसमें डाल दिए और इसमें हमने 2 से 3 कतरे ऑयल के डाल देने ताकि ये आपस में जुड़ ना जाए।
अब ये डालने के बाद आपने इसको अच्छी तरह से हिला लेना है ताकि ऑयल पूरी तरह से अपनी अपनी जगहों पे मिक्स हो जाए और जुड़ने से बच जाए। अब हमें स्टेप नंबर 2 की तरफ आना है। हमने ऑयल डालना है इतना हो कि इसमें हम चिकन को भून सकें। आधी चम्मच हमने अदरक का पेस्ट डालना है और आधी चम्मच हमने लहसुन का पेस्ट डालना है। उसके बाद हमने चिकन को डाल देना है। चिकन डाल दीजिए तो अदरक लहसुन और घी में अच्छी तरह से भूनना ताकि ये हल्का ब्राउन हो जाए। देखिए अभी हल्का ब्राउन हो चुका है और अब हम इसमें अपना कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। ये हो गया ताकि प्याज के साथ ऐड होकर ब्राउन हो जाए। जब प्याज भी थोड़ा बहुत ब्राउन होने जाए उसके बाद हमने इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। अब हम इसमें चम्मच का तीसरा हिस्सा नमक डाल देना है और उतनी ही हमने लाल मिर्च डाल देनी है। उसका धनिया आधा चम्मच और जीरा पाउडर हल्का सा। मसाला अच्छी तरह जब भुना जाए चिकन के साथ उसके बाद आप इसमें गाजर ऐड करेंगे। तेज़ आग पे भून लें ताकि मसाला जल्दी जल्द हो जाए।
5 मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें शिमला ऐड कर देंगे। इसके साथ हमने 2 मिनट भूनना है। हमने इसको थोड़ा सा हल्की आंच में कर लेना। हल्की आंच करने के बाद हम इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। तो मिक्स करने के बाद हम इसको 5 मिनट के लिए ढक देंगे। तो नाज़रीन, इसका पानी आस्ता आस्ता खुश्क होना शुरू हो गया। जैसे ये पूरी तरह खुश्क हो जाता है तो हम इसमें स्पैगेटी डाल देंगे। देखिए पूरी तरह से ये खुश्क हो गया पानी और हमने भून लिए। उसके बाद हमने हमारे पास सोया सॉस, सिरका और केचप। और केचप की जगह आप चिली सॉस भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने केचप का चॉइस किया है, सो मैं इसको डालूँगा। हम आपका स्पैगेटी इसमें डाल देते हैं। ये दोनों अच्छी तरह से मिक्स कर लिए। सोया सॉस आपने डालना। उसके बाद ये सिरका आ गया। ये डालने के बाद आपने मिक्स कर दिया। दोबारा से थोड़ा डालना ताकि दूसरी तरफ भी शामिल हो जाए। केचप डालें। इसको भी आप इसी तरह मिक्स करना। थोड़ा सा और डालना। एंड वाली चीज़ें मिक्स करते रहते हैं। आपने चूल्हा बंद रखना है क्योंकि नीचे लगने का खदशा हो सकता है। सब चीज़ मिक्स करने के बाद आपने सिर्फ 1 मिनट के लिए आग लगानी है चूल्हे को और 1 मिनट के बाद आप इसको बंद कर देना। एंड में हम काली मिर्च डाल दें। ये काली मिर्च ऐड होगी, इसको हमने बंद कर दिया। उसके बाद हमने इसको एक बर्तन में निकाल लेना है। सो नाज़रीन, ये देखिए मज़ेदार आपकी स्पैगेटी तैयार है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए राजा सोहेल, और नई आने वाली वीडियो आपको और भी इससे ज़्यादा अच्छी होगी और आपको ज़रूर महसूस होंगी। अपना ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह। हाफ़िज़।